हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू हेलो फ्रेंड टीवी। आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं हिमालय की तुलसी टैबलेट्स का। ये उन लोगों के लिए हैं जिनको सांस की तकलीफ़ रहती है, जिनको बार बार कफ या कोल्ड हो जाता है, या जिनको एस्थमेटिक इश्यूज़ भी हैं। ये उन लोगों के लिए काफ़ी असरदार टैबलेट्स हैं। तो चलिए इसका अब रिव्यू करते हैं कि ये टैबलेट्स आपको कब और कैसे लेनी है और इसके कितने फ़ायदे हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये टैबलेट्स तुलसी से बनी है। इसका कंपोजिशन सिर्फ और सिर्फ तुलसी है। इसको आपको दिन में 2 बार लेना है, 1 या 2 टैबलेट्स दिन में 2 बार। लेकिन मैं आपको ये ज़रूर सजेस्ट करूँगा कि अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें ये कैप्सूल्स खाने से पहले। वैसे तो ये आयुर्वेदिक टैबलेट्स हैं, लेकिन कोई भी टैबलेट्स खाने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी बहुत ज़रूरी होती है। तो चलिए अब बात करते हैं कि तुलसी के क्या क्या फ़ायदे हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये टैबलेट रेगुलरली खाने से अगर आपको अस्थमा है, कोल्ड है, कफ है, तो उसमें आपको काफ़ी आराम मिलेगा। अगर आपके जल्दी से सांस फूल जाते हैं, ये टैबलेट रेगुलरली खाने से उसमें भी आपको आराम मिलेगा और आपका जो रेस्पिरेटरी वेलनेस है वो काफ़ी इम्प्रूव हो जाएगी। उसके अलावा भी मैं आपको बताता हूँ किन लोगों को ये टैबलेट्स लेनी चाहिए। अगर आपको स्किन इन्फेक्शन है, डिप्रेशन है, या आपको चक्कर ज़्यादा आते हैं, और अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है तो भी आप ये टैबलेट्स ले सकते हैं। उसमें भी ये टैबलेट्स आपको काफ़ी असरदार लगेगी। अब मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। मेरे एक रिलेटिव ने ये कैप्सूल खानी शुरू की हैं 2-3 महीने पहले। उसको हर साल सर्दियों में, विंटर्स में सांस की प्रॉब्लम हो जाती थी, लेकिन अब की बार उसको काफ़ी आराम है और उसको सांस की प्रॉब्लम नहीं हुई है अभी तक ये कैप्सूल रेगुलरली खाने से। तो मैं आप लोगों को भी सजेस्ट करूँगा, इस कैप्सूल को आप ट्राई कर सकते हैं और आप खुद ही इसका असर अपनी बॉडी में देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, अपने दोस्तों और अपनी फैमिली के साथ इसको शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल हेलो फ्रेंड टीवी को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।